अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। ये तो हमारे दो तोते हैं। ये आज से हम इनकी वीडियो बना के अपलोड करेंगे यूट्यूब पे। ये एक का नाम सोनू है, एक का नाम मोनू है। ये दोनों माशाल्लाह से 1 मंथ के हैं। ये देख सकते हैं आप, ये माशाल्लाह से पर भी आ गए अच्छे पूरे। देखें, देख सकते हैं आप।